ये आदमी एक प्रोफेशनल चोर है। जहाँ भी मकान का काम चालू देखता तो वहाँ से कुछ पत्थर जेब में डाल लेता और एक दो ईंटें भी उठा लेता। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये आदमी ऐसा क्यों करता है, लेकिन धीरे धीरे इसने अलग अलग जगहों से इतना सारा सामान इकट्ठा कर लिया जो किसी ने सोचा भी नहीं था। मैं आपको दिखाऊंगा, पर उससे पहले अगर आपको मेरी बिल्ली क्यूट लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दो और इस मासूम पपी को देखो। इससे कोई प्यार नहीं करता क्योंकि ये बाकी कुत्तों की तरह चल नहीं सकता। अगर आप एक अच्छे इंसान हो तो कमेंट में इसके लिए एक लाल दिल भेजो। यकीन मानो लाखों फरिश्ते आपके पूरे परिवार के लिए दुआ करेंगे। और वीडियो शेयर भी कर दो ताकि इसका इलाज हो सके। चोरी किए सामानों से इसने खुद का एक शानदार महल जैसा घर बना लिया।